The policy of apartheid created a deep and lasting wound. What do you mean by apartheid? Apartheid means a policy of racial discrimination. Okay? तो ये जो रेशियल डिस्क्रिमिनेशन उनके साथ होता था किया जाता था वो किसी एक डीप लास्टिंग वुंड, एक चोट की तरह, गहरी चोट की तरह होता था ये उनके साथ में वुंड इन माय कंट्री एंड माय पीपल, उनके लोगों के साथ, वहाँ के साउथ अफ्रीकन पीपल के साथ और उनके साथ में. ओके. एंड इट वाज अप टू द हाइट्स एंड ऑल ऑफ अस विल स्पेंड मैनी ईयर्स इफ नॉट जनरेशंस. All of us will spend many years. और इस सारे racial discrimination के साथ उन्होंने कई साल अपने spend किए and if not generations recovering from that profound hurt. लेकिन उन्हें नहीं लगता कि वो बहुत जल्दी इन सारे discrimination से बाहर आ पाएंगे. and but the decades means a period of 10 years. okay? so but the decades of operations and brutality had another unintended effect and that unintended effect. so brutality means cruelty. और ये जिस तरह से उनके साथ cruelty होती थी, उनके साथ में जो भी discrimination होता था, ये सब but from the period of last 10 years तक उनके साथ ये सब कुछ ऐसा हुआ. और इन सारी चीज़ों से उठना, बाहर आना, इन सारी चीज़ों को भुलाना उनके लिए बहुत एक मुश्किल काम था. एंड दिस ऑपरेशन ब्रूटलिटी एट अनदर एंड अनइंटेंडेड effect and that was that it produced the Oliver Tambos, the Walter Sizzlers, the chief Lithlis, the Yusuf Dattos, the Bram Fishers, the Robert Sobukwes. Of all these peoples are the great fighters. Okay, great freedom fighters, the Robert Sobukwes of our time. Unke time ke Nelson Mandela apni speech mein were very regretted also, very sad also that he can't thank the people. He can't give some great freedom fighters. Mandela remembered and he can't thank the people who sacrificed their lives for freedom. And these are the few freedom fighters. Okay? जिस तरह से उनके साथ क्रुएलिटी और डिस्क्रिमिनेशन हुआ उसको लेकर कई फ्रीडम फाइटर्स सामने आए, जिनमें कुछ लोग बहुत फेमस फ्रीडम फाइटर्स थे. कौन से थे? Oliver Tambo, Walter Sizzlers, Chief Lithley, Yusuf Dattos and many others freedom fighters were there. Great freedom fighters, they are the great freedom fighters. Okay, so for the and men of such extraordinary courage, और ऐसी courage जो कि वापस कभी दोबारा देखने को शायद ही मिले. and the men of such extraordinary courage and wisdom and generosity means kindness. generosity means kindness and their that their like many never be known again. और शायद ही इस तरह की काइंडनेस, इस तरह का विजडम और एक्स्ट्रा ऑर्डनरी करेज इस तरह के फ्रीडम फाइटर्स बहुत मुश्किल से देखने को मिलते हैं. ओके. सो परहैप्स इट रिक्वायर्स सच डेप्थ्स ऑफ ऑपरेशन टू क्रिएट सच हाइट्स ऑफ कैरेक्टर. इस तरह के कैरेक्टर वाले लोग बहुत कम होते हैं जो कि अपनी कंट्री के लिए अपना सब कुछ सेक्रीफाइस करने को तैयार हो जाते हैं. एंड माई कंट्री इज रिच इन द मिनरल्स एंड जेम्स दैट लाई बिनेथ इट्स सॉइल. And I have always, my country is rich in the minerals and gems that lie beneath its soil. But I have always known that its greatest wealth is its people, finer and truer than the purest diamonds. What does it mean? It means that Mandela said in the speech that a country is rich because of its people, not because of the minerals. Okay. And people should love others and not hate them due to the color or religion. लोगों को आपस में hate नहीं करना चाहिए सिर्फ color और religion के basis पर. And because the love comes naturally, not by force. As you all know that love comes naturally, not by force. So इनकी जो country, इनकी जो land थी, South African land, is not rich only because of minerals and gems. It is because of the people who are finer and truer, जो कि सच्चे और अच्छे इंसान थे. एक डायमंड के से भी कंपेयर किया उन्होंने कि उस डायमंड से भी ज़्यादा वैल्यूएबल. ओके. तो इस तरह के लोगों की वजह से ही वो आज ये फ्रीडम जो है साउथ अफ्रीका की फ्रीडम देख पाए हैं. सो ओवरऑल फ्रॉम दिस चैप्टर वी कम टू नो दैट अकॉर्डिंग टू मंडेला फ्रीडम हैज मैनी आस्पेक्ट्स. मंडेला जो है फ्रीडम को भी कई आस्पेक्ट से देखते थे. फॉर अ किड, एक बच्चों के लिए सिर्फ फ्रीडम मीन्स टू रन एंड प्ले आउटसाइड. एंड फॉर एन अडल्ट इट इज़ टू फुलफिल द नीड्स ऑफ हिज ओन एंड हिज फैमिली. एक अडल्ट के लिए
फ्रीडम क्या है कि अपनी फैमिली की और अपनी खुद की ज़रूरतों को पूरा करना, और एक बच्चे के लिए फ्रीडम क्या है कि बाहर घूमना, खेलना और दौड़ना. ओके, एंड रियल फ्रीडम मीन्स इक्वल राइट्स फॉर एवरी वन. बट रियल फ्रीडम का मतलब क्या होता है कि सबके लिए इक्वल राइट्स हों. ओके, सो नेल्सन मंडेला ज्वाइंड अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस ऑल्सो. ही ऑल्सो स्टेटेड मैन शुड ट्राई टू मेक अ बैलेंस बिटवीन हिज ड्यूटीज फॉर हिज फैमिली, फॉर हिज कम्युनिटी एंड फॉर द कंट्री. एंड वी हैव ऑल्सो फ्रॉम वी वी कैन ऑल्सो लर्न फ्रॉम दिस चैप्टर दैट वी हैव ऑल्सो बाउंडेड टू बाउंडेड टू बैलेंस आर ड्यूटीज ऑफ आर फैमिली, ऑफ आर कम्युनिटी एंड ऑफ आर कंट्री. ओके, सो जस्ट रीड द चैप्टर अगेन एंड कंप्लीट योर वर्क एंड क्वेश्चन आंसर एंड सबमिट इट ऑन सैटरडे. थैंक यू.